Now please come to the last problem of your departmental account, that is number 29. In this problem you have to prepare some markup account and the problem is very unusual. ठीक है, normal जो हम accounting करते हैं उससे काफी हटकर ये problem है. This problem is from exam, that is November 13 का है शायद से, please check. It is November 13 का 12 marks का problem. Let's come to this. One of the very simple but very different issue we can say. Number 29. Martis Limited has several departments. Goods supplied to each department are debited to memorandum departmental stock account at cost plus fixed percentage, that is markup, to give the normal selling price. The markup is credited to memorandum departmental markup account. Any reduction in selling price, that is markdown, will require adjustment in stock account and in markup account. The markup for department A for last 3 years has been 25%. Figures relevant to department A for the year ended 31st March 2013 were as follows. Opening stock as on 1st April 2012 at cost ₹65,000. Purchase at cost ₹2 lakh, sales ₹3 lakh. It is further ascertained that shortage of stock found in the year ending 31st 3 2013, costing ₹1,000, were written off. Opening stock on 1/4/12, including goods costing ₹6,000, had been sold during the year and had been marked down in the selling price by ₹600. The remaining stock had been sold during the year. 3. Goods purchased during the year were marked down by ₹1,200 from a cost of ₹15,000. Markdown stock costing ₹5,000 remained unsold on 31st 3 2013. Number 4. Departmental closing stock. Departmental closing stock is to be valued at cost subject to adjustment for markup and markdown. You are required to prepare departmental trading account for department A for the year ended 31st March 13 in the books of head office. इन द बुक्स बना दो, हेड ऑफिस है तो ब्रांच का कुछ प्रिंट हो गया. देन यू हैव टू प्रिपेयर मेमोरेंडम स्टॉक अकाउंट फॉर द ईयर एंड मेमोरेंडम मार्कअप अकाउंट फॉर द ईयर. दिस इज आईपीसीसी नवंबर 13, 12 मार्क्स प्रॉब्लम. नाउ व्हाट इज गिवन टू यू इज अ वेरी डिफरेंट, ठीक है, और काफी अनयूजुअल प्रॉब्लम है. व्हाट यू हैव टू प्रिपेयर इज अ मेमोरेंडम मार्कअप अकाउंट एंड मार्कडाउन, पता नहीं क्या क्या कहा है. एक बार फिर से पढ़ते हैं और देखो इस प्रॉब्लम आपको क्या करना है. सबसे सिंपल बात है, एक्चुअल प्रॉब्लम बहुत सिंपल है, ठीक है. अकाउंटिंग कैसे करना है ना, वो प्रॉब्लम आपको दिया हुआ है, इसलिए अपनी ओर से अपना कुछ भी अकाउंटिंग नहीं करना आपने. व्हाट टू डेबिट, हाउ टू डेबिट, वेयर टू डेबिट, वेयर टू क्रेडिट, एवरीथिंग इज गिवन इन द प्रॉब्लम. यू जस्ट फॉलो देयर इंस्ट्रक्शंस. क्या दिया है, Martis Limited has several departments. Goods supplied to each department are debited to memorandum departmental stock account at cost plus fixed percentage, that is markup, to give normal selling price. क्या दिया है, goods supplied to each department are debited. तो जो भी department को जो भी goods आप देंगे, these goods are to be debited. किसको debit करना है, to memorandum departmental stock account. So एक memorandum मेमोरेंडम डिपार्टमेंटल स्टॉक अकाउंट बनेगा. सो व्हेन यू विल गिव द गुड्स टू डिपार्टमेंट, दिस गुड्स विल बी डेबिटेड टू दिस मेमोरेंडम डिपार्टमेंटल स्टॉक अकाउंट को आप डेबिट करेंगे एट कॉस्ट प्लस फिक्स्ड परसेंटेज ऑफ मार्कअप टू गिव नॉर्मल सेलिंग प्राइस. सो व्हेनेवर बी द गुड्स गिवन टू दिस डिपार्टमेंट्स, दिस गुड्स विल बी डेबिटेड टू डिपार्टमेंटल स्टॉक अकाउंट एट कॉस्ट प्लस मार्कअप. मार्कअप मतलब लोडिंग, ठीक है, सर्टेन परसेंटेज ऑफ प्रॉफिट. सो कॉस्ट प्लस मार्कअप से डेबिट करना. सो कॉस्ट प्लस मार्कअप विल गिव द सेलिंग प्राइस. सो अल्टीमेटली योर स्टॉक विल बी डेबिटेड विद सेलिंग प्राइस, कॉस्ट प्लस मार्कअप. आगे क्या करना, द मार्कअप इज क्रेडिटेड. मार्कअप आपने स्टॉक को तो डेबिट कर दिया, नाउ दिस मार्कअप इज क्रेडिटेड टू मेमोरेंडम डिपार्टमेंटल मार्कअप अकाउंट. सो मार्कअप आप स्टॉक को डेबिट करेंगे और मार्कअप अकाउंट को क्रेडिट करेंगे. एनी रिडक्शन इन सेलिंग प्राइस,
एनी रिडक्शन इन सेलिंग प्राइस। सेलिंग प्राइस की आपकी कॉस्ट प्लस मार्कअप इज योर सेलिंग प्राइस। किसी वजह से अगर ये सेलिंग प्राइस आपको कम करनी पड़ी, पुअर सेलिंग आइटम होता है, गुड्स डैमेज्ड होते हैं, इसलिए कम रेट पे बेचना पड़ता है आपको, ठीक है। सो इन दैट केस एनी रिडक्शन इन सेलिंग प्राइस, दैट इज मार्क डाउन होगा ना, फिर वो तो सेलिंग प्राइस कम कर देंगे मतलब प्रॉफिट आपका कम हो जाएगा उसके लिए। सो दैट इज मार्क डाउन। एनी रिडक्शन इन सेलिंग प्राइस दैट इज मार्क डाउन विल रिक्वायर एडजस्टमेंट इन स्टॉक अकाउंट एंड मार्कअप अकाउंट। किसी वजह से अगर आप सेलिंग प्राइस रिड्यूस करते हैं तो आपको स्टॉक अकाउंट और मार्कअप अकाउंट में एडजस्टमेंट करनी पड़ेगी, ठीक है। क्योंकि जब आप गुड्स डिपार्टमेंट को देंगे, जब आप गुड्स डिपार्टमेंट को देंगे तो डिपार्टमेंटल स्टॉक को आप डेबिट करेंगे कॉस्ट एंड मार्कअप, एंड मार्कअप को वो मार्कअप क्रेडिट किया जाएगा। तो ये जो आप डेबिट और मार्कअप अकाउंट को क्रेडिट करेंगे ये आपको रिवर्स करना पड़ेगा इन केस ऑफ सेलिंग प्राइस इज डाउन, ठीक है। द मार्कअप फॉर डिपार्टमेंट ए फॉर द लास्ट 3 ईयर्स हैज बीन 25%। मार्कअप परसेंट है आपका 25%। फिगर्स रिलेवेंट टू डिपार्टमेंट ए फॉर द ईयर एंडेड 31 मार्च 2013 वेयर एज फॉलोज। ओपनिंग स्टॉक एज ऑन 1 अप्रैल 2012 एट कॉस्ट 65,000, परचेसेस एट कॉस्ट 2 लाख एंड सेल्स रुपीज 3 लाख। सो दीज आर द ओपनिंग परचेसेस एंड सेल्स। इट इज फर्दर असर्टन दैट शॉर्टेज ऑफ स्टॉक फाउंड इन द ईयर एंडिंग 31 3 13 कॉस्टिंग रुपीज 1,000 वेर रिटर्न ऑफ। सो 1,000 के स्टॉक शॉर्टेज है आपका, किसी वजह से आपको राइट ऑफ करना पड़ेगा। देन ओपनिंग स्टॉक ऑन 1/4/12 इंक्लूडिंग गुड्स कॉस्टिंग रुपीज 6,000। ओपनिंग स्टॉक ऑन 1/4/12, अच्छा ओपनिंग स्टॉक कितना आपको 1/4/12 का 65,000, उसमें से कोई 6,000 के गुड्स है उसके बारे में कुछ बता रहे हैं। ओपनिंग स्टॉक ऑन 1/4/12 इंक्लूडिंग गुड्स कॉस्टिंग रुपीज 6,000 हैड बीन सोल्ड ड्यूरिंग द ईयर एंड हैड बीन मार्क डाउन इन द सेलिंग प्राइस बाय रुपीज 600। तो जो 6,000 के जो कॉस्ट वाले गुड्स है वो ड्यूरिंग द ईयर हमने जो सेल किया, दीज आर सोल्ड बाय रुपीज 600 मार्क डाउन। द रिमेनिंग स्टॉक हैड बीन सोल्ड ड्यूरिंग द ईयर। गुड्स परचेज ड्यूरिंग द ईयर वेर मार्क डाउन बाय रुपीज 1,200 फ्रॉम अ कॉस्ट ऑफ रुपीज 15,000। मार्क डाउन स्टॉक कॉस्टिंग रुपीज 5,000 रिमेन अनसोल्ड ऑन 31/3/13। गुड्स परचेज ड्यूरिंग द ईयर, कितना गुड्स परचेज आपको ड्यूरिंग द ईयर 2 लाख का, ठीक है। सो गुड्स परचेज ड्यूरिंग द ईयर वेर मार्क डाउन बाय रुपीज 1,200 फ्रॉम अ कॉस्ट ऑफ रुपीज 15,000। तो 2 लाख के जो गुड्स आपने पहले परचेज किए वो आपने डिपार्टमेंटल स्टॉक अकाउंट को पहले डेबिट किया होगा एट कॉस्ट प्लस मार्कअप, लेकिन जितना मार्कअप आपने किया था 2 लाख के गुड्स के लिए उसमें से 15,000 के गुड्स किसी वजह से आपने मार्क डाउन कर दिए। माइट बी पुअर सेलिंग आइटम होगा, जल्दी बिक जाए इसलिए आपने उसकी प्राइस डाउन करा दी। तो 15,000 के जो कॉस्ट वाले गुड्स है दीज आर मार्क डाउन बाय रुपीज 1,200। मार्क डाउन स्टॉक कॉस्टिंग रुपीज 5,000 रिमेन अनसोल्ड ऑन 31/3/13। सो 15,000 के गुड्स आपने 1,200 से मार्क डाउन किए, उसके बाद वो सेल भी हो गए, लेकिन 15,000 में से 5,000 के जो मार्कडाउन किए थे वो अभी भी स्टॉक में ही आपके। द डिपार्टमेंटल क्लोजिंग स्टॉक इज टू बी वैल्यूड एट कॉस्ट सब्जेक्ट टू एडजस्टमेंट फॉर मार्कअप एंड मार्कडाउन एंड यू आर रिक्वायर्ड टू प्रिपेयर डिपार्टमेंटल ट्रेडिंग अकाउंट, मेमोरेंडम स्टॉक अकाउंट एंड मेमोरेंडम मार्कअप अकाउंट। ओके, नाउ विल प्रिपेयर द अकाउंट और अकाउंट बनाते बनाते हम सारे डिटेल्स डिस्कस कर लेंगे, ठीक है। सो प्लीज ओपन मेमोरेंडम, पहले डिपार्टमेंटल ट्रेडिंग अकाउंट नहीं करेंगे हम लोग, पहले मेमोरेंडम स्टॉक अकाउंट एंड मेमोरेंडम मार्कअप अकाउंट, ये 2 अकाउंट हम लोग कर लेंगे। दिस इज प्रॉब्लम नंबर 29।
मेमोरेंडम मार्क का अकाउंट एक 15 लाइन का बनाओ आप। देन मेमोरेंडम मार्कअप अकाउंट, आठ दस लाइन का सफिशियंट है। मेमोरेंडम स्टॉक अकाउंट एंड मेमोरेंडम मार्कअप अकाउंट, योर अकाउंट इज रेडी। ओके, सो व्हाट इज गिवन टू यू, रीड इट राइट फ्रॉम बिगिनिंग। थर्ड टाइम हम पढ़ रहे हैं इसको। मार्टिस लिमिटेड हैज सेवरल डिपार्टमेंट्स, गुड सप्लाइड टू ईच डिपार्टमेंट आर डेबिटेड टू मेमोरेंडम डिपार्टमेंटल स्टॉक अकाउंट एट कॉस्ट प्लस फिक्स परसेंटेज, दैट इज अ मार्कअप टू गिव the normal selling price. The markup is credited to memorandum departmental markup account. Any reduction in selling price, that is markdown, will require adjustment in stock account and in markup account. The markup for department A for the last 3 years has been 25%. Abhi 25% of what? Cost ka ki selling price ka? Cost ka, kyunki do number claim mein diya hua hai aapko. गुड्स अप्लाइड टू ईच डिपार्टमेंट आर डेबिटेड टू मेमोरेंडम डिपार्टमेंटल स्टॉक अकाउंट एट कॉस्ट प्लस फिक्स परसेंट। कॉस्ट प्लस, तो फिक्स परसेंट 25% ही आपका कॉस्ट पर है। द मार्कअप फॉर डिपार्टमेंट ए फॉर द लास्ट 3 years हैज बीन 25%। फिगर्स रिलेवेंट टू डिपार्टमेंट ए फॉर द ईयर एंडेड 31st March 2013 वेयर एज फॉलोज। ओपनिंग स्टॉक एज ऑन 1st April 2012 एट कॉस्ट 65,000। सो वेरी फर्स्ट डिपार्टमेंटल सॉरी मेमोरेंडम स्टॉक अकाउंट को आएगा टू बैलेंस ब्रॉट डाउन। अब देखो ये जो बैलेंस है आपका, उसकी कॉस्ट है 65,000 और रजिस्टर्ड टू बी मार्कअप बाय 25%। सो 65,000 प्लस 65,000 का 25% इज 16,250। सो दिस स्टॉक विल बी डेबिटेड विथ कॉस्ट प्लस फिक्स परसेंटेज ऑफ मार्कअप। सो कॉस्ट 65 प्लस 25%, दिस इज टोटल 81,250। इसमें कॉस्ट 65 है और मार्कअप कितना है 16,250। तो जैसे मेमोरेंडम स्टॉक को डेबिट आया 81,250 इंक्लूडिंग मार्कअप, ठीक है, वैसे मार्कअप अकाउंट का ओपनिंग बैलेंस आएगा। अरे मार्कअप मतलब स्टॉक रिजर्व है आपका, मार्कअप में जो स्टॉक रिजर्व यू कैन से, ठीक है। सो हियर बाय बैलेंस ब्रॉट डाउन 16,250, गॉट इट, टू बी डेबिटेड विथ कॉस्ट प्लस मार्कअप 81,250, जिसके अंदर 16,250 मार्कअप है। सो मार्कअप का ओपनिंग बैलेंस क्रेडिट में 16,250, गॉट इट। देन परचेज कितना किया आपने 2 लाख का, सो यू मेड द परचेज, सो स्टॉक को डेबिट आएगा आपका 2 purchases। इनर कॉलम में लो 2 लाख एंड देन 2 markup account। सी वेन एवर द स्टॉक इज गिवन टू दिस डिपार्टमेंट इट विल बी डेबिटेड विद कॉस्ट प्लस मार्कअप। तो परचेज तो आपने किया 2 लाख का, ये हो गई कॉस्ट, बट दिस इज टू बी डेबिटेड विद कॉस्ट प्लस मार्कअप। तो मार्कअप कितना आपका 25% ऑफ कॉस्ट, सो 2 लाख प्लस 25% 50,000। सो टोटल डेबिट एट सेलिंग प्राइस 2,50,000, कॉस्ट प्लस मार्कअप विल गिव द सेलिंग प्राइस। सो योर स्टॉक अकाउंट विल बी डेबिटेड विद सेलिंग प्राइस, दैट इज कॉस्ट प्लस मार्कअप। अभी आपने क्या किया,
मेमोरेंडम स्टॉक को डेबिट किया टू मार्कअप 50,000। सो मार्कअप अकाउंट को आएगा क्रेडिट, ठीक है। मार्कअप मतलब दिस इज मेमोरेंडम मार्कअप अकाउंट, मेमोरेंडम मार्कअप अकाउंट 50,000, ठीक है। सो मेमोरेंडम मार्कअप को क्रेडिट बाय मेमोरेंडम स्टॉक अकाउंट 50,000। अकाउंटिंग कैसे करना है इसकी पूरी इंस्ट्रक्शन प्रॉब्लम में दी है आपको, ठीक है। वेन एवर यू विल सेंड द गुड्स, यू विल गिव द गुड्स टू डिपार्टमेंट, इट इज टू बी डेबिटेड टू मेमोरेंडम स्टॉक अकाउंट एट कॉस्ट प्लस मार्कअप। सो इसलिए स्टॉक को हमने डेबिट किया एट कॉस्ट प्लस मार्कअप, एंड देन दिस मार्कअप इज टू बी क्रेडिटेड टू मार्कअप अकाउंट। ये दिया है प्रॉब्लम में आपको। सेकेंड पैरा पढ़ो आप, द मार्कअप इज क्रेडिटेड टू मेमोरेंडम डिपार्टमेंटल मार्कअप अकाउंट। इसलिए ये मार्कअप जो हमने यहां पर डेबिट किया स्टॉक अकाउंट को, वो मेमोरेंडम मार्कअप अकाउंट को क्रेडिट हो गया। क्लियर? देन सेल्स रुपीज 3 लाख, सो हियर क्रेडिट में आएगा आपका बाय सेल्स अकाउंट 3 लाख, 3 लाख का सेल्स हो गया आपका। सो बाय सेल्स 3 लाख। देन इट इज फर्दर असर्टेन दैट शॉर्टेज ऑफ स्टॉक फाउंड इन द ईयर एंडिंग 31/3/13 कॉस्टिंग रुपीज 1,000 वेयर रिटर्न ऑफ। तो जो कुछ मैंने डिपार्टमेंट को स्टॉक दिया था उसमें से 1,000 रुपीज का स्टॉक इज रिटर्न ऑफ, इट इज शॉर्टेज है, पता नहीं कहीं लॉस हुआ होगा आपका, ठीक है। एंड इट इज फाउंड दैट इट इज शॉर्टेज एंड दैट स्टॉक उतना आपका कम हो गया, स्टॉक कम हो गया। जब आप स्टॉक देते हो डिपार्टमेंट को तो डिपार्टमेंट स्टॉक को आप डेबिट करते हो। अब ये 1,000 का स्टॉक गायब है, चोरी हुआ होगा, शॉर्टेज है, समथिंग माइट बी हैपन, ठीक है। सो 1,000 स्टॉक इज लॉस्ट, इसलिए क्रेडिट को आएगा बाय प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट। उसमें क्या क्या आएगा आपका, लिसन आप लिखो मत, जो स्टॉक गया इट इज कॉस्टिंग रुपीज 1,000, कॉस्टिंग रुपीज 1,000, सो बाय P&L इट इज 1,000। बट एट द सेम टाइम आप स्टॉक को जब डेबिट करते हो यू आर डेबिटिंग एट कॉस्ट प्लस मार्कअप, कॉस्ट प्लस मार्कअप। इसलिए जब स्टॉक जाएगा तो क्या जाएगा, कॉस्ट और मार्कअप भी जाएगा ना उसका, क्योंकि यू आर डेबिटिंग द स्टॉक एट कॉस्ट प्लस मार्कअप। आता है तब कॉस्ट प्लस मार्कअप से डेबिट करते हो तो जाएगा, तभी हम कॉस्ट एंड मार्कअप से ही जाएगा। सो हियर बाय मेमोरेंडम मार्कअप अकाउंट रुपीज 250, सो दिस इज 1,250, गॉट इट। सो मेमोरेंडम मार्कअप को आपने स्टॉक अकाउंट को क्रेडिट कर दिया, मेमोरेंडम मार्कअप 250, इसलिए मेमोरेंडम मार्कअप को डेबिट आएगा टू मेमोरेंडम स्टॉक अकाउंट 250, गॉट इट। सो राइट डाउन, जो स्टॉक शॉर्टेज वो आपका P&L में जाएगा, नेक्स्ट इज ओपनिंग स्टॉक ऑन 1/4/12 इंक्लूडिंग गुड्स कॉस्टिंग रुपीज 6,000 हैड बीन सोल्ड ड्यूरिंग द ईयर एंड हैड बीन मार्क डाउन इन द सेलिंग प्राइस बाय रुपीज 600, द रिमेनिंग स्टॉक हैड बीन सोल्ड ड्यूरिंग द ईयर। अभी आपका जो ओपनिंग स्टॉक है ना ये 65,000 का, ठीक है, दिस इज ओरिजिनली हमने मार्कअप किया था 16,250 एंड इट वॉज डेबिटेड 81,250, और ये मार्कअप हमने मेमोरेंडम मार्कअप अकाउंट को क्रेडिट भी किया था, ठीक है। अब हुआ क्या ना कि ये जो 65 प्लस 16,250 है, तो मार्कअप 16,250 जो है ये हमने किसी वजह से ये जो गुड्स ओपनिंग वाले हैं इसमें से 6,000 रुपए के गुड्स जो है हैज बीन सोल्ड ड्यूरिंग द ईयर
and had been marked down in the selling price by ₹600 and remaining goods are also sold. क्या हुआ है कि इसमें से जो 65,000 के जो गुड्स है उसमें से 6,000 के जो गुड्स है वो हमने ₹600 कम में बेचे, ₹600 हमने कम में सेलिंग किया उसका ताकि सेल हो जाए बस, ठीक है। सो गुड्स माइट बी डैमेज होगा या फिर पुअर सेलिंग आइटम होगा, इसलिए हमने ₹600 कम में बेचा। मतलब जितना आपने मार्कअप किया था उतना मार्कअप मिला नहीं आपको, ₹600 आपका कम हो गया। दिस इज रिडक्शन इन सेलिंग प्राइस, दिस इज रिडक्शन इन योर मार्कअप अल्टीमेटली। सो दैट मार्कअप जो भी आपका मार्क डाउन हो गया दैट इज टू बी एडजस्टेड। अब आपने मार्कअप पहले कहां लगाया था, स्टॉक को डेबिट किया था और मार्कअप को क्रेडिट किया था। अगर पूरा का पूरा मिल जाए तो ठीक, लेकिन अगर किसी वजह से अगर आप सेलिंग प्राइस कम कर दो, मार्क डाउन कर दो, देन इट इज टू बी एडजस्टेड इन योर स्टॉक क्रेडिट एंड मेमोरेंडम मार्कअप डेबिट में, ये आपको करना पड़ेगा, ठीक है। और इसके लिए आपको बताया, देखो सेकंड पैरा पढ़ो, आप सेकंड पैरा का पढ़ो, प्रॉब्लम का, द मार्कअप इज क्रेडिटेड टू मेमोरेंडम डिपार्टमेंटल मार्कअप अकाउंट। आगे दिया, एनी रिडक्शन इन सेलिंग प्राइस, एनी रिडक्शन इन सेलिंग प्राइस दैट इज मार्क डाउन विल रिक्वायर एडजस्टमेंट इन स्टॉक अकाउंट एंड मार्कअप अकाउंट। अगर किसी वजह से अगर आप गुड्स अगर आप कम प्राइस में बेचते हो तो जो आपका मार्क डाउन हो गया दैट इज टू बी एडजस्टेड इन योर स्टॉक एज वेल एज मार्कअप अकाउंट, ठीक है। तो मार्कअप पहले आप स्टॉक को डेबिट करते हो, अब आपने कम में सेल किया सो क्रेडिट में आएगा बाय मेमोरेंडम मार्कअप अकाउंट 600 और मेमोरेंडम मार्कअप को डेबिट आएगा टू मेमोरेंडम स्टॉक अकाउंट 600। गॉट इट, क्लियर सबको? आगे नंबर 3 के एडजस्टमेंट, गुड्स परचेज ड्यूरिंग द ईयर वे मार्क डाउन बाय ₹1200 फ्रॉम अ कॉस्ट ऑफ ₹15,000, मार्कडाउन स्टॉक कॉस्टिंग ₹5,000 रिमेन अनसोल्ड ऑन 31st 3/30। नाउ ड्यूरिंग द ईयर व्हाट हैपन, सी ड्यूरिंग द ईयर आपने गुड्स कितने के परचेस किए, एट कॉस्ट ₹2,00,000, ठीक है, 2,00,000 के परचेस किए, उसको आपने मार्कअप किया 50,000 क्योंकि 25% ऑन कॉस्ट और डेबिट कर दिया 2,50,000, सो 2,00,000 कॉस्ट, 50,000 मार्कअप, सो स्टॉक को हमने डेबिट कर दिया मार्कअप 50,000, मार्कअप को हमने क्रेडिट कर दिया मेमोरेंडम स्टॉक 50,000। अब 2,00,000 के ऊपर मार्कअप लगाया 50,000, लेकिन इन ऑर्डर टू सेल द गुड्स अगेन वी रिड्यूस द मार्केट, वी रिड्यूस द प्राइस, प्राइस हमने कम कर दी, कितने से कम कर दी, पूरे 2,00,000 की कम नहीं की, 2,00,000 में से कोई 15,000 का स्टॉक है समझो, उसके लिए हमने मार्क डाउन किया। देखो क्या दिया, नंबर 3, गुड्स परचेज ड्यूरिंग द ईयर वेर मार्क डाउन बाई ₹1200 फ्रॉम अ कॉस्ट ऑफ ₹15,000, तो 15,000 के जो गुड्स हैं जिसके लिए जो इस 2,00,000 में इंक्लूडेड है उसका मार्कअप भी हमने यहाँ पर किया हुआ है, किसी वजह से वो 15,000 के जो गुड्स हैं वो हमने 1200 से मार्क डाउन कर दिए, सेल होगा तब होगा, अभी हमने उसकी मार्क डाउन कर दी हमने, ठीक है। तो जैसे ही मार्क डाउन कर दिया तो ये मार्क डाउन आपको क्रेडिट में लेना पड़ेगा बाय मेमोरेंडम मार्कअप अकाउंट ₹1200, ठीक है, और ये मार्कअप मेमोरेंडम मार्कअप को डेबिट आएगा टू मेमोरेंडम स्टॉक अकाउंट ₹1200। इज इट क्लियर? आगे, द डिपार्टमेंटल क्लोजिंग स्टॉक इज टू वैल्यूड एट कॉस्ट सब्जेक्ट टू एडजस्टमेंट फॉर मार्कअप एंड मार्कडाउन, यू आर रिक्वायर्ड टू प्रिपेयर मेमोरेंडम स्टॉक मेमोरेंडम मार्कअप। या हो गया, एवरीथिंग इज ओवर। नाउ व्हाट यू हैव टू डू, डू सिंपल थिंग, ये जो आपका स्टॉक अकाउंट है इसका बैलेंस लो, बाय बैलेंस कैरिड डाउन, बैलेंस कैरिड डाउन इनटू दिस टोटल 3,31,250,
331 to 50 and this difference कितना 28,200 28,200 and this is 2 balance brought down 28,200. Got it? अब देखो समझने की बात है, ठीक है? अब लिखना मत जब तक मैं ना कहूँ। देखो ये आपका बैलेंस आ गया, टू बैलेंस ब्रॉट डाउन 28,200। अब बात को समझो आप। आपका यहाँ पर भी ओपनिंग बैलेंस कितना आया? 81,250। अब 81,250 में क्या क्या होता है? कॉस्ट और मार्कअप, राइट? इसका मतलब इस 28,200 में भी क्या क्या है? कॉस्ट प्लस मार्कअप, ये दोनों है। तो हमें ये फाइंड आउट करना पड़ेगा इसमें कितनी कॉस्ट और कितना मार्कअप है। गॉट इट? देखो हम लोग क्या करते थे, ठीक से समझो। आपने यहाँ पे लिया टू बैलेंस ब्रॉट डाउन 81,250, उसका 65,000 कॉस्ट, 16,250 मार्कअप, ठीक है? फिर ये मार्कअप हमने मार्कअप को क्रेडिट कर दिया, ठीक है? वैसे ये जो आपका बैलेंस है 28,200, इसका भी आएगा कॉस्ट एंड मार्कअप, राइट? सो हाउ मच कॉस्ट, हाउ मच मार्कअप, ये आपको फाइंड आउट करना पड़ेगा। कैन यू गिव मी द फिगर ऑफ कॉस्ट एंड मार्कअप? 5,640। हाउ 5,640? मार्कअप परसेंटेज कितना आपका? 25% ऑन कॉस्ट, 25% ऑन कॉस्ट मतलब 20% ऑन टोटल। सो आपने क्या कर दिया 28,200, इसका आपने कर दिया सीधा सीधा 20%। सो यू गॉट द आंसर 5,640, ठीक है? ऐसा नहीं होगा, ऐसा नहीं होगा, ठीक है? क्योंकि पहले कुछ आपने उठपटांग हरकतें करके रखी है, ठीक है? इसलिए क्या होगा, लिसन वेरी केयरफुली। अब आप बात को समझे, ये जो आप ले रहे हैं 28,200, इसका डायरेक्ट 20%, ये करेक्ट है। ये करेक्ट होता कब? अगर ये पूरा का पूरा जो स्टॉक है आपका 28,200, दिस इज एट इट्स ओरिजिनल मार्कअप। अब क्या हुआ है ठीक से समझो, ये जो आपके पास क्लोजिंग स्टॉक है, क्लोजिंग स्टॉक एज पर मेमोरेंडम स्टॉक अकाउंट 28,200। नाउ यू प्लीज कम टू एडजस्टमेंट नंबर 3, तीन नंबर के एडजस्टमेंट पर आ जाओ आप लोग। गुड्स परचेज ड्यूरिंग द ईयर वेर मार्क डाउन बाय ₹1,200 फ्रॉम अ कॉस्ट ऑफ ₹15,000। मार्क डाउन स्टॉक कॉस्टिंग ₹5,000 रिमेन अनसोल्ड ऑन 31/3/13। अब 15,000 का जो स्टॉक है ना आपके पास ड्यूरिंग द ईयर, आपने क्या किया, वो 15,000 का स्टॉक जो है वो आपने मार्कडाउन कराया, कितने से? 1200 से मार्कडाउन कराया। सो 15,000 का स्टॉक 1200 से मार्कडाउन कराया, 15,000 का स्टॉक 1200 से मार्कडाउन करा दिया। अगर पूरा का पूरा सेल हो जाता ना, प्रॉब्लम नहीं था। लेकिन क्या हुआ, 15,000 का 1200 का मार्कडाउन किया, लेकिन उसमें से 5,000 अब तक हमारे ही पास है। 1200 का मार्कडाउन करने के बाद 5,000 का हमारे ही पास है अभी भी। इसका मतलब है इसमें जो भी स्टॉक है उसका 5,000 का जो स्टॉक है वो मार्कडाउन है, कितने से, कितने अमाउंट से? 400 से। कितने अमाउंट से? 400 से। दोनों लाइन ऑन कर, ठीक है? सी दैट हियर 5,000 का स्टॉक जो हमने टोटल 15,000 का हमने मार्कडाउन किया हुआ है, 15,000 इज मार्कडाउन बाय ₹1,200। पूरा का पूरा बिक जाता तो कोई प्रॉब्लम नहीं था, लेकिन मार्कडाउन किया और अभी भी स्टॉक में है, ऐसा आपका 5,000 का है। मतलब 5,000 का जो स्टॉक है वो कितने से मार्कडाउन है आपका? 400 से। मतलब दिस स्टॉक जो आपका 28,200 है, ये विथ मार्कडाउन, वो मार्कडाउन अगर नहीं होता 400 से, अगर वो मार्कडाउन नहीं होता तो ये स्टॉक कितना होता? 28,600। आर यू रीडिंग माय पॉइंट हियर? 15,000 में से 1200 आपने मार्कडाउन किया, उसमें से 5,000 अभी भी स्टॉक में, मतलब 5,000 का स्टॉक जो कि 5,000 प्लस मार्कअप करके इसके अंदर इंक्लूड होना चाहिए था, वो ₹400 कम आएगा, राइट? सो हियर आपको इसमें करना पड़ेगा एड
stop, markdown, and included in closing stock is 1200 divided by 15,000 into 5,000 is 400. So this is 28,600. Therefore, stock at cost plus markup is 28,600. Original markup ke hisab se kitna aayega fir? 28,600. Therefore, now what is the markup? Fir is 28,600. Ye normal isse aa gaya ab aapka. Theek hai. So markup kitna aayega aapka fir? 28,600 into 28%. Sorry, 20%. 5,720. So आपका मार्कअप कितना आएगा? 5,720. लेकिन मार्कअप 5,720, मार्कअप 5,720, लेकिन 400 कम किया था ना, तो उतना कम हो जाएगा. देखो मैं पहले ओरिजिनल फिगर पे ला रहा हूं इसको 28,600. पहले मैंने 400 ऐड किए ताकि मेरे पास जो स्टॉक है विथ मार्कअप ओरिजिनल वैल्यूज की मेरे विथ मार्कअप, इसलिए मैंने 400 ऐड किया 28,600. उसका 20% मार्कअप इज 5,720, लेकिन 400 आपने कम किया हुआ, और 400 किससे कम है? कॉस्ट से कि मार्कअप से? मार्कअप से. मतलब आपका एक्चुअल मार्कअप 5,720 नहीं आएगा, 400 लेस होगा. सो हियर लेस मार्कडाउन 400, सो दिस इज 5,320. दिस इज व्हाट मार्कअप क्लोजिंग बैलेंस. गॉट इट? तो इसका मतलब आप ये कह सकते हो कि ये जो 28,200 है, ये जो 28,200 है, इसमें कॉस्ट और मार्कअप कितना है आपका? 5,320 मार्कअप है और बाकी की कॉस्ट है. ठीक है, तो ये जो 5,320 है ये आपका क्लोजिंग बैलेंस है मार्कअप का, राइट? ओपनिंग बैलेंस आपने लिखा बाय बैलेंस ब्रॉट डाउन, वैसे क्लोजिंग बैलेंस आएगा टू बैलेंस कैरिड डाउन 5,320. टू बैलेंस कैरिड डाउन 5,320. एंड नाउ प्लीज टेक द डिफरेंस. दिस इज टू प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट. हाउ मच? 58,880. This is what your profit. Got it? So, please write down. Ye working likho pehle. Working note number 1. Closing balance of markup. Write down this working first.
इज दिस क्लियर? ठीक है, सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि आप ये जो आपका बैलेंस है 28,200, इसका 20% ना ले, क्योंकि 28,200 ये जो आपका बैलेंस आया है ये नॉट विथ 100% मार्कअप, इसमें पूरा मार्कअप अभी भी इंक्लूड नहीं है आपका, क्योंकि 5,000 का एक स्टॉक ऐसा है जो कि आपने 400 मार्क डाउन किया हुआ है। अगर वो 5,000 का मार्क डाउन किया हुआ आपके क्लोजिंग स्टॉक में नहीं होता तो वो 5,000 भी आपका नॉर्मल से मार्कअप में आ जाता। इसके लिए हमने क्या किया, 28,200 में जो 5,000 का स्टॉक 400 से मार्क डाउन किया हुआ है वो 400 हमने पहले ऐड कर दिया इसके अंदर। सो 28,200 प्लस 400 ये हो गया 28,600, ये हो गया आपके पास का क्लोजिंग स्टॉक एट मार्कअप विथ प्रॉफिट 28,600। फिर इसमें 20% आपका मार्कअप, 28,600 का 20% दैट इज 5,720, ये मार्कअप का बैलेंस। लेकिन आपने 400 कम किया ना, 400 जो कम हुए वो मार्कअप के कम हुए, आपके कॉस्ट के कम नहीं हुए। सो 5,720 माइनस 400 योर फाइनल मार्कअप बैलेंस इज 5,320, गॉट इट? और ये हमने मार्कअप को लिया टू बैलेंस कैरी डाउन 5,320 एंड योर प्रॉफिट इज 58,080। आई होप इट इज क्लियर, इज दिस ओके? अब ये जो अकाउंटिंग है ये अकाउंटिंग अपने जगह पर, एक सिंपल तरीका मैं आपको बता दूं, अकाउंटिंग में चाहे जिधर डेबिट क्रेडिट करो आप, ठीक है, बेसिक फंडामेंटल आंसर हमारा चेंज नहीं होगा। टेल मी व्हाट इज द प्रॉफिट परसेंटेज, प्रॉफिट कितना था आपका 25% ऑन कॉस्ट, मतलब सेलिंग प्राइस का, सेलिंग प्राइस का 20%, करेक्ट? कॉस्ट पर 25% मेरे पर को सिर्फ, ठीक है, कॉस्ट पर 25% मतलब सेलिंग प्राइस का 20%। सेल्स कितना आपका, 3 लाख का सेल्स है, राइट? 3 लाख का सेल्स है, लेकिन ये सेल्स करते क्या हुआ पता है क्या, आपके जो ओपनिंग का स्टॉक था ना 6,000 का, ठीक है, दैट इज मार्क डाउन बाय ₹600, किसी वजह से हमने 600 रुपए कम में बेचा, बराबर है? और ड्यूरिंग द ईयर 15,000 का स्टॉक 1,200 से मार्क डाउन किया और उसमें से 5,000 का अभी भी स्टॉक में है, मतलब 10,000 का जो मार्क डाउन किया 800 से वो सेल हो गया ना, अरे समझ रहे हैं आप? ओपनिंग का जो 6,000 का स्टॉक था वो 600 से मार्क डाउन किया और बेच दिया। अगर वो 600 से मार्क डाउन नहीं होता तो आपका 600 रुपए से सेल्स बढ़ जाता, तो आपका जो सेल हुआ 3 लाख रुपए प्लस 600, 3,600 प्लस, साल भर में 15,000 का 1,200 से मार्क डाउन किया, उसमें से 5,000 का स्टॉक में, मतलब 10,000 का कितने से मार्कडाउन हुआ 800, वो सेल हो गया ना, वो 10,000 का 800 मार्क डाउन सेल हुआ। अगर वो मार्क डाउन 800 सेल नहीं होता तो 800 से सेल फिर भी बढ़ जाता हमारा, इसका मतलब है मेरा सेल कितना होता 3 लाख। सचिन यहां लो, सेल्स 3 लाख प्लस ओपनिंग स्टॉक मार्क डाउन 600 प्लस स्टॉक मार्कडाउन एंड सोल्ड, दिस इज सोल्ड। इसका मतलब है अगर मैं बगैर मार्कडाउन का सेल करता तो नॉर्मल सेल्स, तो मेरा नॉर्मल सेल कितना होता 3,01,800, देयरफॉर प्रॉफिट कितना होता 20% ऑफ 3,01,800, बोलो 3,01,000, हाँ टोटल 1,200 से मार्कडाउन होता है लेकिन उसमें से 10,000 का ही सेल हुआ, ठीक है। सो 3,01,400 का 20%, 60,060, तो मेरा प्रॉफिट कितना होता 60,280, लेकिन जो मैंने मार्क डाउन कराया 600, 800, ये मेरे प्रॉफिट में कम मिला ना मुझको, मतलब एक्चुअल प्रॉफिट मुझको 600 एंड 800, मतलब
1400 कम मिला, सो व्हाट इज माय फाइनल प्रॉफिट? देयरफॉर ग्रॉस प्रॉफिट 58,880, ये आपका फाइनल प्रॉफिट, इज इट? योर प्रॉफिट इज सेम, अकाउंट की ऐसी की तैसी, कुछ भी उठपटांग निकालते, इसको डेबिट करो, मार्कअप करो, मार्कडाउन करो, भाई फाइनल फैक्ट चेंज नहीं होनी आपकी। अब दिस इज वेरी क्लियर, जरा ये क्रॉस वेरिफिकेशन लिख के रखो। स्टेटमेंट ऑफ प्रॉफिट, स्टेटमेंट ऑफ प्रॉफिट, हो गया आपका ग्रॉस प्रॉफिट 58,880। अब आपको वैसे भी एक अकाउंट करना है ना, और दैट इज योर डिपार्टमेंटल ट्रेडिंग अकाउंट, सो प्लीज प्रिपेयर डिपार्टमेंटल ट्रेडिंग अकाउंट, डिपार्टमेंटल ट्रेडिंग अकाउंट। यही देना टोटल 331,250, ठीक है। सो नाउ प्लीज प्रिपेयर, मेरे पास स्पेस नहीं है इसलिए मैं यहां पे कर लेता हूं। सो हियर डिपार्टमेंटल ट्रेडिंग अकाउंट, सबसे पहले आएगा आपका टू ओपनिंग स्टॉक, नाउ टेक इट एट कॉस्ट, कॉस्ट कितनी थी इसकी 65,000, देन टू परचेस कितना 2 लाख, then buy sales it is 3 lakh, buy shortage at cost 1,000 and buy closing stock, buy closing stock at cost कितना आएगा? देखो 28,200 उसकी,
विथ मार्कअप, एंड मार्कअप था उसके अंदर 5,320। ₹22,880। ये क्लोज द अकाउंट एंड गेट द बैलेंस। सो दिस इज 3,23,880, 3,23,880, एंड टू ग्रॉस प्रॉफिट कैरी डाउन हाउ मच 58,880। सेकेंड टाइम और आंसर वेरीफाई हो गया 58,880। सिंपल सी बात है, योर ओपनिंग क्लोजिंग स्टॉक कॉस्ट, सेल्स सेल्स वैल्यू पर परचेस परचेस, योर शॉर्टेज डिफरेंस इज योर जीपी 58,880। गॉट इट? समझ में आ गया आपको? इज इट वेरी क्लियर? कुछ डाउट रह गया? नहीं, सिंपल ही था।